हेलो एवरीवन। तो कल मेरी क्लास 10th का लास्ट एग्जाम है और वो भी मैथ्स का। और नींद ना आए उसके लिए मैंने ब्लैक कॉफी पी, बट इससे तो मुझे खांसी हो गई। छत में बहुत धूप थी पर अंदर भी बहुत ठंडा हो रहा था। फिर मैंने देखा मम्मी और दादी आराम से चाय पी रहे हैं। फिर मैंने भी ग्रेप्स खा लिए। और मम्मी रोज रोज भाग जाती है कि उनको पॉली हाउस में काम है। आज देख ही लेती हूँ मम्मी की मेहनत कितना रंग लाई है। अरे वाह, इतनी सारी सब्जियां उगाई है मम्मी ने। गाइस गाइस गाइस, मुझे एक चीज दिखी। यहाँ पे तो छोटी छोटी स्ट्रॉबेरीज भी है। मैं तोड़ने ही लगी थी कि मम्मी ने मुझे आंखें दिखा दी। चलो चलो, बहुत टाइम पास कर लिया, अब जाते हैं पढ़ने के लिए। आप सबने एक चीज जरूर नोटिस करी होगी कि जब भी हम पढ़ते हैं हमारी मम्मी हमारी बहुत केयर करती है। हमारा भी फर्ज बनता है उनके लिए कुछ करने का। तो कल मैं दिखाऊंगी आपको मेरा एग्जाम कैसा गया। तब तक के लिए बाय बाय।